तो गाइज़ आज मैं आपके सामने लेकर आ गया हूँ बोलेरो पिकअप मैक्स HD 2.0L। ठीक है, 10 फीट की गाड़ी है। और बात करते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की, तो 2523 सीसी का इसका इंजन है, 80 bhp की पावर है और 220 Nm का इसका टॉर्क है। बाकी अगर इसके स्पेशलिटी की बात करें तो कंपनी ने जो है इसमें ये जो है, पहले कभी ये एसी नहीं आता था, तो ड्राइवर के लिए कंपनी ने जो है इसमें अब एसी भी इंस्टॉल कर दिया है। ठीक है। और बाकी अगर आपको इसका फुल रिव्यू देखना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हो।